મિનેશ પટેલ દુર્ઘટના એવું છે કે બેન ભાજપના કાર્યકર્તા હતા ઇવન પોઝિટિવ સમાજસેવક પણ હતા પણ આ જે હાદસો બન્યો એ આત્મહત્યા નથી એ હત્યા એવું અમને સંકો રહ્યું છે કે હત્યા થઈ છે કારણ કે એ સમયે એમના ફેમિલી મેમ્બરમાંથી કોઈ એમના છોકરા ખાલી ઘરે હતા એમનો હસબન્ડ ખેતર હતો અને રૂમમાં ફક્ત ચિરાગભાઈ હતા અને કોઈ આકાશભાઈ કરી ન હતા इतने हमने खबर से हम लोग क्यों चाहें कि वो तो यहाँ ये फाटो ना कि दूसरा इरापन चिराग भाई हमारे क्यों हैं कि जो फाटो लाए को भरत तो वहाँ नीति नियम पर हमारे पहले आपन पुलिस ने बुलाया नहीं है तो पुलिस ने क्या हम ना बुलाए चिराग भाई चिराग भाई कॉरपोरेटर्स सच्ची नहीं है यार ये क्यों आई

इमरान ना हस्बैंड से पूछेलो लो एना बोरी कोणे उता रही मैं पुलिस ने जान तो के कौन पुलिस ने जान करी नहीं है सिविल पर लाइव है क्या डॉक्टर आईवा के ना जान डॉक्टर ने क्या ग्रेड जाहिर करी दीतेला कि नहीं डॉक्टर जाहिर कह रहा है किसी तो मैं पुलिस ने फोन करयो मैं हैंगिंग केरी तो भाई अभी दुपट्टा की हैंगिंग हटो ये फैमिली मैटर से तो हारो नो सो रखो तो बोल

पी एम के लिए बॉडी को पोस्टमार्टम रूम में भिजवाया गया है डॉक्टर साहब जो हैं वो अभी पोस्टमार्टम कर रहे हैं तो पोस्टमार्टम के बाद में उसका जो प्राइमरी कॉज ऑफ डेथ है वो सामने आएगा और जिनकी डेथ हुई है उनके हस्बैंड से मेरी बात हुई है उनको अभी एज ऑफ नाउ इस तरह का कोई एलिगेशन नहीं है आ, मुझे नहीं पता इस तरह की खबर किसके द्वारा दी गई है लेकिन परिवारजनों से मैंने बात की है उन्हें न्यायतंत्र पे पुलिस पे पूरा भरोसा है कि पोस्टमार्टम के बाद में जो भी रिपोर्ट आएगी उसके बाद में जो भी इन्वेस्टिगेशन होगा उसके हिसाब से कार्यवाही होनी चाहिए और उसके हिसाब से कार्यवाही होगी और अभी पी चालू है पी की रिपोर्ट आने के बाद में और जो भी वहाँ लोग आस थे हाजिर थे गाँव के सी फुटेज भी हम लोग चेक करेंगे ये सारा कुछ होने के बाद जो भी तथ्य सामने आएंगे वो आपको शेयर कर दिए जाएंगे सर इसमें ऐसा है कि पुलिस को को जान नहीं थी और सीधा बॉडी लेकर आया तो ये बहुत बड़ी नहीं ये बहुत कॉमन है बहुत सारे केसेस में ऐसा होता है कि परिजन या आसपास के जो लोग हैं दोस्त लोग हैं रिश्तेदार हैं वो बहुत बार ऐसा होता है कि डेड बॉडी को यहाँ ले आते हैं और बाद में यहाँ से पुलिस को इन्फॉर्म किया जाता है ऐसा बहुत कॉमन है ऐसा नहीं है कि एक पर्टिकुलर केस एक में ऐसा हुआ है लेकिन पी आने के बाद में जो भी आगे की जाँच रहेगी वो कंटिन्यू चालू रहेगी